Hello students, my name is Rahul Vaswani and I'm from Legal Edge. Today here to talk about an important topic related to CLAT for all these students, and that is eligibility criteria for CLAT. In this video, we are going to discuss and talk about all the parameters that are considered for the eligibility criteria for CLAT. Okay students, now let's discuss about eligibility criteria for CLAT. So all the national law schools that accept CLAT have to follow eligibility criteria mentioned by CLAT consortium for offering admission to all the students. अब ये eligibility criteria legal education से related कौन prescribe करता है इंडिया में? Bar Council of India. Four parameters हैं, four different parameters हैं जो कि eligibility criteria में आते हैं. सबसे पहले age limit criteria. Exactly कितनी age होनी चाहिए एक particular student की to get an admission into national law school after writing CLAT. Second is qualifying examination. By qualifying examination we mean 12th board. बहुत सारे डिफरेंट बोर्ड से 12th बोर्ड लिखा जाता है स्टूडेंट्स द्वारा इंडिया में, और उस पर कौन सा रूल चलता है, वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट दैट इन दिस पर्टिकुलर वीडियो. थर्ड इज मिनिमम परसेंटेज क्राइटेरिया. हाउ मच परसेंटेज यू शुड गेट इन द क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन टू गेट एन एंट्री इन साइड अ नेशनल लॉ स्कूल. लास्ट बट नॉट द लीस्ट, रूल फॉर ब्रेक ऑफ टाइम. मान लीजिए दो स्टूडेंट्स ने क्लैट लिखा और दोनों का एग्जैक्टली सिमिलर मार्क्स आए, तो फिर कौन सा रूल अप्लाई होगा for giving an admission to one student. This also we are going to discuss in this particular video. Okay students, now let's talk about age limit. Kitni age limit honi chahiye aapko national law school mein entry lene ke liye ya CLAT ka form bharne ke liye? Aapko ye jankar hairangi hogi. Most of the students are going to get astonished to know that there is no upper age limit in form filling the form for CLAT. Matlab koi bhi age ka student definitely CLAT ka form bhar sakta hai. Ha. पहले बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने एक नोटिफिकेशन डेफिनेटली निकाला था और ये कहा था कि 20 इयर्स के ऊपर कोई भी स्टूडेंट इंटीग्रेटेड लॉ का कोर्स इंडिया में नहीं कर सकता बाय गिविंग क्लैट. बट सुप्रीम कोर्ट ने 3 मार्च 2017 को इस नोटिफिकेशन पे स्टे ऑर्डर लगा लिया. तो अगर आप किसी भी एज ग्रुप के हैं तो आप डेफिनेटली क्लैट 2021 का एग्जाम लिख सकते हैं. अब बात करते हैं मिनिमम परसेंटेज क्राइटेरिया के बारे में. So what is the minimum percentage required in 10 plus 2 or any equivalent exam which you are giving to get an entry inside national law school or writing CLAT? It is merely 45%. Only 45% marks agar aap score karte hain aur aap general category ko belong karte hain ya OBC category ya PWD category ko belong karte hain to aap definitely CLAT ka form fill kar sakte hain. Aur ek important cheez, NRI students, OCI students, as well as person of Indian origin, अगर आप हैं तो भी आप definitely form fill कर सकते हैं अगर आपके 45% या equivalent marks आ रहे हैं. अगर आप SC category को belong करते हैं तो आपको सिर्फ 40% marks secure करने हैं 12th board में या equivalent exam में ताकि आप CLAT का form भर सकें. So now let's talk about the qualifying examination. अब तक हमने ये बात करी कि जितने स्टूडेंट्स क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन पास कर चुके हैं या 10 प्लस 2 में उनके 45% मार्क्स आ चुके हैं वो डेफिनेटली क्लैट का फॉर्म फिल कर सकते हैं. एक और इम्पॉर्टेंट चीज, वो स्टूडेंट्स जो इस साल क्वालिफाइंग एग्जाम में अपियर होने वाले हैं इन द ईयर 2021 वो भी क्लैट का फॉर्म फिल कर सकते हैं और नेशनल लॉ स्कूल में एडमिशन ले सकते हैं. बट उसमें बस यही शर्त है कि जब एडमिशन होगी तब उनको अपना रिजल्ट प्रोड्यूस करना पड़ेगा नेशनल लॉ स्कूल के सामने. अगर वो उसमें पास है तो डेफिनेटली उनको एडमिशन नेशनल लॉ स्कूल दे देगा. अब बात करते हैं ब्रेक ऑफ टाई के बारे में. ब्रेक ऑफ टाई बहुत इंटरेस्टिंग रूल है जो एप्लीकेबल होता है उस पर्टिकुलर केस में जब दो स्टूडेंट्स के एग्जैक्टली इक्वल मार्क्स आते हैं और एक स्टूडेंट को एडमिशन मिल सकता है नेशनल लॉ स्कूल में और दूसरे को नहीं. तो ऐसे केसेस में क्या होता है, सबसे पहले दोनों स्टूडेंट्स के लीगल एप्टीट्यूड सेक्शन के मार्क्स चेक किए जाते हैं. जिस भी स्टूडेंट के लीगल एप्टीट्यूड सेक्शन में मार्क्स ज्यादा आते हैं उसको एडमिशन मिल जाता है, जिसके कम आते हैं उसको एडमिशन नहीं मिलता. इन केस लीगल एप्टीट्यूड सेक्शन में भी दोनों के मार्क्स बिल्कुल इक्वल है तो फिर क्या होगा, उस स्टूडेंट को एडमिशन मिलेगा जिसकी एज ज्यादा है और उस स्टूडेंट को एडमिशन नहीं मिलेगा जिसकी एज कम है. अब मान लो दोनों की एज भी सेम है जो कि होना बहुत इम्पॉसिबल सी बात है, लेकिन अगर दोनों की एज एग्जैक्टली सेम है तो फिर कंप्यूटराइज्ड ड्रॉ किया जाता है एक स्टूडेंट का नाम, जिस भी स्टूडेंट का नाम मिलता है निकलता है उसी को एडमिशन मिलता है. सो दिस वॉज इंटरेस्टिंग ब्रेक ऑफ टाई रूल विच इज फॉलोड बाय नेशनल लॉ स्कूल्स.
So this was all about eligibility criteria for CLAT. Thank you.